वालेकुम गाइस। आज के व्लॉग में मैं लेके जाऊंगी आपको गांव और दिखाऊंगी कि गांव में क्या चीजें होती हैं जो शहर में नहीं है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैं अभी खड़ी हूँ जहाँ पे बहुत ज्यादा ग्रीनरी है। ये ग्रीनरी एक्चुअली मैं खेत में खड़ी हूँ और मैं दिखाऊंगी कि हम यहाँ क्या करने आए हैं। और गांव हो और खेत ना हो पॉसिबल नहीं है, हो ही नहीं सकता। एक और चीज है, दूसरी चीज वो क्या है वो मैं दिखाती हूँ अभी। ये भैंसें, खेतों और भैंसों यानी गायें भैंसें बकरियां वगैरह, ये दोनों पहचान है गांव की। इन दोनों के बगैर गांव गांव नहीं लगता और मेरे ख्याल में हर गांव में ये दोनों चीजें होती होंगी। यहाँ से गांव शुरू हो रहा है, मतलब आबादी वगैरह घर वगैरह यहाँ से शुरू होते हैं। ये गन यहाँ पे पड़ा हुआ है, स्पेशल रखा हुआ है, ये पहचान है, गाँव शुरू हो गया। ये हवेली है। पता ये क्या लगा हुआ है? बिल्कुल हाँ, ये है ट्यूबवेल जो कि बंद है और इस पे मैं आई हूँ। ये ट्यूबवेल है जो बंद है। हाँ बंद है। और ये हम जा रहे हैं। ये तो मूलियाँ है ना? नहीं, ये है मूंगरे। अच्छा, मुझे आज तक यही पता था कि मूलियाँ लगाते हैं, वो पक के मूंगरे बनते हैं। बन जाते हैं लेकिन ये मूली। अच्छा भाई, ये मूलियों से नहीं बल्कि ये मूंगरों के ही कोई बीज होता है जिससे मूंगरे बनते हैं। मेरे लिए ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है। और कोई फायदा हो ना हो, गांव में रहने का ये फायदा है कि आपको ताजा सब्जी मिलेगी, अच्छी सब्जी मिलेगी। ठीक है यू ना? बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, लेकिन एक नुकसान है, यहाँ दूध नहीं अच्छा मिलता। अब नहीं मिलता ना भाई? दूध अच्छा मिलता है। अच्छा, मैंने सुना अब इधर भी पानी डाल के देते हैं। अच्छा दूध मिलता है। अच्छा, ये गलत इन्फॉर्मेशन मिली थी मुझे ये बातें। मूंगरे लगे हैं, वो देखो। इधर दूर जाए। हाँ ये देखें, ये दिखाएं बाजी। आ रहा सारा कुछ। कितने सारे लगे हुए हैं। अच्छा, ये इन पे ज्यादा लगे हैं बाजी, बस किसी किसी पे है। ये देखें गाइस, प्यारे प्यारे फ्रेश फ्रेश मूंगरे। इन पौधों से हमने तोड़ लिए मूंगरे। अब वो आगे जो है ये इधर जाएंगे। बाजी चलेंगे इतनी दूर, मैं उधर जाऊंगी उनके साथ, उनकी थोड़ी सी हेल्प कराऊंगी, मूंगरे तोड़ूंगी, थोड़ी सी वीडियो बनाएंगे। एक्चुअली बाजी मेरी बाजी नहीं, मेरी खाला है। मैं रिश्तों को बहुत ज़्यादा गलत बुलाती हूँ, ये मेरा मसला है। See this cute। ये देखें फूल कितना प्यारा है।
मूंगरों से हम फिनिश हो गए हैं। अब हम जाएंगे पालक तोड़ने। इस साइड पे है, चलें जी, लेट्स गो। ये मैं कोई सब्जियां खराब नहीं कर रही, ये भैंसों का खाना है, उसके ऊपर चल रहे हैं। कुछ फ्रेश पालक है, देख के भी अच्छी लग रही है, बन के कितनी अच्छी लगेगी। हम शहरों में सब्जियां लेते हैं, हमें नहीं पता होता उसको पानी कैसा दिया जा रहा है, कैसा नहीं दिया जा रहा। और जैसे कि हमें पता है कि साफ पानी नहीं भी देते सब्जियों में। तो ये तो इन्होंने अपने हाथों से लगाई हैं, अपने घर के इस्तेमाल के लिए लगाई हैं, इसलिए बिल्कुल फ्रेश हैं। और देखें, बिल्कुल फ्रेश। जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे मेरी खाला रहती है, मेरी 2 खाला यहाँ पे रहती हैं और हमारा चक्कर लगता रहता है। लेकिन क्योंकि सबकी यूनिवर्सिटी लाइफ स्टार्ट है, इसलिए सबको इकट्ठे छुट्टी नहीं होती, तो ज़्यादा लंबा स्टे नहीं होता। बचपन में आते थे, रहते भी थे, तो नाइट स्टे के लिए आए तो फिर इस तरह बाहर नहीं निकला जाता, बस मिलना मिलाना ही होता है। तो आज मैं आई हुई हूँ, सो आई डिसाइडेड टू शो यू द विलेज लाइफ, दैट इज वाई आई एम हियर। खेतों में आई हुई हूँ, अम्मी नहीं आई साथ, उनका मूड नहीं था, उन्होंने कहा मैंने बहुत दफा देखा, तुम जाओ। देखा तो है मैंने भी, लेकिन आई वॉन्ट टू शो यू गाइज दिस, दैट इज वाई। ये देखिए, और ये लहसुन लगा हुआ है, ये बहुत प्यारा पौधा है, पता नहीं किस चीज का है। और ये साथ में धनिया लगा है। हम भाई के साथ आए हुए हैं और भाई वो जाके किसी से वो गप्पे लगा रहे हैं, हम इधर छोड़ दिया। एक्चुअली ये मेरे भाई नहीं है, मेरे खाला के शौहर हैं और मेरे मामू भी लगते हैं, कज़न भी हैं, अम्मी के मामू भी हैं, खालू भी हैं, लेकिन मैं इन्हें भाई कहती हूँ क्योंकि मैं बाजी यानी कि अपनी खाला को भी बाजी कहती हूँ। और सारे रिश्तों को ऐसे उल्टा सीधा बुलाती हूँ। जितने भी खानदान में भाई टाइप लड़के हैं ना, मतलब बड़े लड़के हैं, उनको मैं भाई कहती हूँ। और जो इसी तरह बाजियाँ उनको बाजियाँ, और जो अब्बू जितने होंगे और अम्मी जितने होंगे उन सारों को मामू, और आंटियों को ज़्यादातर मामी कह के बुलाती हूँ। हाँ, मामी। तो मेरे ख्याल में मैंने कोई 4-5 रिश्ते ही सही बुलाए हैं। नाना अबू का, दादा अबू का, दादी अम्मा का। नानी अम्मा की डेथ हो गई हुई थी और उनको नहीं मैंने देखा। और हाँ, 2 मेरी पुप्पू हैं, उनको मैंने शुरू से ही पुप्पो बुलाया है और किसी रिश्ते को ठीक नहीं बुलाया, मुझे नहीं लगता। ये मेरे साथ बाजी हैं, यानी कि मेरी छोटी खाला पालक तोड़ी है। जिसको तोड़नी नहीं आती है वो फर्स्ट टाइम काम कर रही हैं। हाँ, अच्छा, आप पहली दफा आई हैं। ये मेरे बहाने आ गई, इनको मैं अपने साथ लेकर आई हूँ, कोई भी नहीं आ रहा था। बच्चे सारे स्कूल गए थे, नहीं तो मैं उनमें से भी किसी को लेकर आती और वीडियो बनाने में आसानी हो जाती। वो मेरे साथ साथ मेरी भी बनाते हैं। और ये हमने शापर भर लिया, इसके नीचे मूंगरे भी हैं। फ्रेश सब्जी खाएंगे हम जाके। बाजी मुझे कह रही है कि तुम पालक उतारो, मैं धनिया उतारती हूँ, अपनी वीडियो को छोड़ दो। यही कह रही है ना, ये चाहती ही नहीं है मैं कुछ अच्छा कर सकूं। सो मैं कैमरा रखती हूँ और जरा पालक उतार लेते हैं। ताज़ा मूलियाँ लेकर आए हैं भाई, अभी ये भी वहां से तोड़ी हैं। मैं जा रही हूँ मटर के पौधे। थोड़ी थोड़ी सब्जियां हमने अपने घर के बाहर भी लगाई हुई हैं और उनमें हैं मूलियाँ, 2-4 पौधे मटर के हैं जिसपे कुछ भी नहीं लगा अभी तक, ठंड की वजह से खराब हो गए हैं। टमाटर लगाए हैं किसी दिन, मैं वो भी दिखाऊंगी। लेकिन खेतों में आके यहाँ से, मतलब सही खेतों में से चीजें तोड़ने का मजा एक अलग है, मजा आ रहा है। सांस चढ़ गई मुझे चलते चलते और बोलते बोलते। वहां जा रहे हैं ना, मैं इधर से जंप कर लूंगी। पॉकेट में मटर डाल के लेके जाएंगे, शॉपर नहीं लेकर। एक ही था जिसमें पालक, मूंगरे और धनिया। जी, ये हम मटरों में आ गए। ये वेलकम किया है इन प्यारे प्यारे पिंक फूलों ने।
और ये रे मटर तो लगे नहीं। ढूंढने पड़ेंगे। ये देखें, ये हाँ बाजी खाली खाली हैं। ये देखें भाई, क्या से तोड़ने नहीं है, खाली हैं ये, खाली खाली हैं, ज्यादा खाली हैं। कोई भरा मिलेगा तो हम तोड़ेंगे, क्यों नहीं तोड़ेंगे। ये देखिए बहुत सारा ये भरे हैं, इसको तोड़ लेते हैं। टूट नहीं रहा। ये बहुत सारे मटर लगे हैं। मटर मेरी अम्मी के फेवरेट हैं और मुझे भी बहुत अच्छे लगते हैं। थोड़े से मटर तोड़ते हैं, इनको बनाएंगे फिर। जैसा कि हमें पता है कि मटर इस दफा बहुत महंगे हैं। ये तो तोड़ना आसान नहीं है ना, बहुत सख्त है, टूट ही नहीं रहे। लड़ाई करनी पड़ रही है, पौधा ही ना मैं तोड़ दूं। ये टूट गया। तीन तोड़े हैं, बाकी मैं कैमरा रख के तोड़ूंगी। ये एक हाथ से तोड़ने वाली चीजें नहीं है। ये मटर के पौधे पे इस तरह के वाइट कलर के फूल होते हैं, बहुत प्यारे लग रहे हैं। ये भरे भरे तोड़ी हैं बाजी, दिखाएं ना, भरा तोड़ी, खाली तो नहीं तोड़ी। नहीं नहीं, ये देखो ये भरे हैं। हाँ ठीक है। ये देखिए मजे से चावलों में डाल के आज खाएंगे हम मटर। जिसका कुछ बनेगा नहीं। नहीं, अच्छे खासे हैं, भरे भरे। ये इरादा नहीं था कि हम मटर भी तोड़ेंगे, और सिर्फ पालक तोड़ने आए थे। और ये देखिए अब शॉपर ना होने के लिए हमने क्या किया, पॉकेट्स, 2 पॉकेट्स मेरी हैं, ये भरेंगे। वही पॉकेट्स बाजी की हैं वो भरेंगे। कुछ ना कुछ हो जाएगा, अच्छी खासी बड़ी पॉकेट्स हैं। ये बेर का दरख्त है, लगे भी हुए हैं लेकिन वो ग्रीन ही कलर के होते हैं, इसलिए वो इतने प्रोमिनेंट नहीं हो रहे। ये तोड़ तोड़ के ये हाल हो गया।